बस बेटा बस। सब पुराना पर्चा कहाँ है? पर्चा दे दो, पर्चा नहीं है। की बात हुई, ब्लड चढ़वाओ इसको। हाँ बता रहे थे, मैंने बोला था मिलकर जब डॉक्टर साहब ने आपको बताया तो हाँ। तुमको ये करवाना था काम। पहले तो ब्लड ग्रुप कराओ बच्चे का, फिर आपस में कराओ, जिसका मिल जाएगा उसे चढ़ा देंगे। बुखार जब वैसे तो खिला खुदा पहले से फर्क है बुखार में? हाँ, बुखार तो है। खून चढ़वाओ, सबसे पहले काम ये करो, ठीक है? ठीक है बेटा? ठीक है सर। डॉक्टर साहब सबसे बड़ी समस्या ये है, अब आप बता बजाय खून नहीं चढ़ाते, आपको मालूम तो है, बजाय खून नहीं चढ़ाते घर में से किसी का नहीं चढ़ाते। मखमल सिंह। अभी इसकी माँ है वो भी, अभी तक इसका पापा नहीं मिला डॉक्टर साहब को। समझ रहा हूँ, लेकिन फिर मेरे को ब्लड बैंक से ही लाना पड़ेगा, बजा कर नहीं चढ़ाएंगे बाबा। लिख के दे देंगे तो ब्लड बैंक से मिल जाएगा। हाँ, बजा खून चढ़ाना भी नहीं चाहिए, पता नहीं कैसा खून हो कैसा नहीं है, समझ में आ गई? हमारा चल जाएगा। आपका नहीं, 15 से लेके 45 तक। हाँ, 15 साल से लेके 45 साल की उम्र तक। नहीं छोटा।